देखें जी गाइस, नेक्स्ट डे आ गया है। अब आज हम सारे पार्ट्स, कल रात को जब अंधेरा पड़ गया था मैंने ये सारे पार्ट्स लगा दिए थे। सो ये डैशबोर्ड लगा दिया था, ये सारे अपनी अपनी जगह पे बैठ गए। ये देखें ये ऑटोमेटिक, ये मैंने उस गाड़ी से उतारा है डैश और इस गाड़ी पे फिक्स कर दिया। अब ये सारी स्टेयरिंग हो गया, स्टेरियो टाइप सारा कुछ, ये मिडल वाला कंसोल, अब ये सारी चीज़ें वापस लगानी है। पार्ट सारे मैंने यहाँ पे रखनी है। ये पुराना डैश है, देख सकते हैं। और ये एयर बैग भी, ये भी चेंज करना है। ये भी मैं उस गाड़ी से उतारूँगा जो यहाँ से एयर बैग भी इसका निकल आया था। ये देखें, एयर बैग यहाँ से निकाल दिया मैंने, जो फट गया था उस गाड़ी का एयर बैग निकाल के यहाँ पे लगाना है। और बाकी ये जो पार्ट्स हैं ये देख सकते हैं आप, ये सारे पार्ट्स जो है ना, ये कुछ उस गाड़ी के हैं कुछ इस गाड़ी के। ये स्टीयरिंग है, देखिए स्टीयरिंग, एयर बैग इसका ही फट गया। ये पुराना नया वाला स्टीयरिंग है दूसरी गाड़ी का, और इसके अंदर एयर बैग होता है, ये इसके ऊपर लगेगा इस तरह। तो ये सारे पार्ट्स अभी लगाते हैं तो फिर आपको दिखाते हैं।